ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب حضرات گرامی قدر آج اللہ کے فضل و کرم سے خوشی کا دن ہے اور مسرت کا دن ہے آج کا دن ان دو ایام میں سے ایک ہے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا ہے مسلمانوں کا ہر تہوار مسلمانوں کی ہر ادا مسلمانوں کی خوشی اور غمی یہ حکم الہی کے تابع ہوتی ہے مسلمان وہی ہوتا ہے جو اپنے جملہ معاملات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دیتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے اور اس کی خوشنودی کے حصول کے لیے اپنے آپ کو وقف اور ڈیووٹ کر دیتا ہے حضرات گرامی قدر اللہ نے سورہ زاریات میں اس امر کا اعلان فرما دیا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اور میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے پوجا کے طریقہ ہائے کار کو اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے وعدے فرما دیا اور اس پوجا اور پرستش کے عمل کو آگے بڑھانے کے لیے رمضان المبارک جیسا عظیم الشان مہینہ ہمیں عطا فرما دیا جس نے ہمیں روزوں کا درس دیا قیام اللیل کا درس دیا انفاق فی سبیل اللہ کا درس دیا صاحب حیثیت مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے عمرے کا درس دیا متقی مسلمانوں کو شب زندہ داری کا درس دیا اللہ کے پروانوں کو اعتکاف کا سبق دیا اور نیکی کو بڑھ چڑھ کر کرنے والوں کو لیلۃ القدر کی ساتوں کو عطا فرما دیا حضرات آج رمضان ہم سے جدا ہے لیکن رمضان کے اسباق اللہ کے فضل و کرم سے ہم کبھی بھی نہیں بھولیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے رمضان کا سبق تقویٰ کا سبق تھا جس نے ہمیں یہ بات سمجھائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کے تابع ہو کر ہم نے اپنی خواہشات کو دبانا ہے حضرات گرامی قدر جب ہم نے بھوک کو دبایا پیاس کو دبایا تو ہم نے گویا اس امر کا اظہار کیا اللہ آج تیرے حکم کے اوپر دودھ کو چھوڑا ہے تیرے حکم کے اوپر سال بھر سود کو بھی چھوڑ دیا جائے گا اللہ آج تیرے حکم کے اوپر پانی کو چھوڑا ہے پورے سال کے اندر انشاءاللہ تیرے حکم کے اوپر شراب کو بھی چھوڑ دیا جائے گا آج تیرے حکم کے اوپر چند گھنٹوں کے لیے شریک زندگی کو چھوڑا ہے اللہ زناکاری کو عملے کو میں لوت کو اور ٹرانسجنڈر ایکٹیویٹیز کو بھی چھوڑ دیا جائے گا حضرات گرامی قدر جب بندہ یہ مومن و مسلمان متقی بن جاتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ متقی تم بن جاؤ میں تمہیں رزق وہاں سے دوں گا جہاں سے تم گمان بھی نہیں کر سکتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں میں تمہاری تنگیوں کو بھی دور فرما دوں گا اور دوسرے مقام پہ ارشاد ہوا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا متقی تم بن جاؤ تمہارے معاملات کو میں آسان کر دوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ دنیا والے تو لوگوں کے حسب کو دیکھ کر ان کے نسب کو دیکھ کر ان کے مال کو دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں لیکن اللہ وہ ہے بقول حضرت رسول اللہ اِنَّهُ لَا يَنْزُرُ إِلَىٰ سُوَرِكُمْ وَلَا إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ وہ تمہارے چہروں اور مالوں کو نہیں دیکھتا وَلَاكِنْ يَنْزُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ بلکہ وہ تمہارے
आमाल को देखता है और तुम्हारे दिलों को देखता है। हजरात गिरामी कदर चुनाचे फिरौन को साहिब इकदार होने के बावजूद इज्जत न मिली, हामान को साहिब मनसब होने के बावजूद इज्जत न मिली, कारून को सरमायादार होने के बावजूद इज्जत न मिली, शद्दाद को जागीरदार होने के बावजूद इज्जत न मिली, अबू लहब को हाशमी होने के बावजूद, कुरैशी और मुत्तलबी होने के बावजूद इज्जत न मिली, लेकिन बिलाल को वो इज्जत मिली। क्या का मेराज से पलट के कहते हैं, मैंने सातवें आसमान के ऊपर बिलाल के जूतों की आहट की आवाज को सुना है। हजरात गिरामी कदर, हमारे मुल्क को बने हुए 75 बरस गुजर चुके हैं। हमने इस मुल्क के अंदर मुस्लिम लीग के निजाम को भी आजमा लिया, तहरीक इंसाफ के दौर को भी देख लिया, जुल्फकार अली भुट्टो मरहूम के दौर को भी देख लिया, लेकिन अमन नहीं मिला, चैन नहीं मिला, सुकून नहीं मिला। हमें कुरान मजीद पढ़ के ये बात समझ में आई, वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तकौ लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाई वल अर्ध। अगर बस्तियों के रहने वाले मुत्तकी बन जाएंगे, अल्लाह जमीन व आसमान से उनके ऊपर बरकतों के दरवाजों को खोल देगा। मैं आज इस अमर का ऐलान करना चाहता हूँ, हजरत अल्लामा शहीद का फर्जंद होने के नाते, कि हजरत अल्लामा शहीद ने सुल्तान वक्त के चेहरों को नहीं देखा, हुक्मराना ने वक्त की पेशानियों को नहीं देखा, फौजियों के सीनों के ऊपर लगे हुए तंबुओं को नहीं देखा। इंशाल्लाह एक वक्त आएगा, नवाज शरीफ का सूरज डूब जाएगा, इमरान खान का सूरज डूब जाएगा, सरदारी का सूरज डूब जाएगा, इस्लामाबाद के ऊपर परसम अगर लहराएगा तो काली कमली वाले के कानून का लहराएगा। और इंशाल्लाह अल्लाह के फज़्ल व करम से कायनात की कोई ताकत उस दिन को पाकिस्तान में आने से नहीं रोक सकती। अल्लाह के फज़्ल व करम से हमारा रास्ता अमन का रास्ता, दलील का रास्ता, बराहीन का रास्ता है। हम दलाइल के साथ दस्तूरी जदोजहद करते रहेंगे और इस मुल्क के अंदर बाकी सेकुलर जमातों को भगाकर इस्लामी निजाम के परचम को इंशाअल्लाह उठाते रहेंगे। हजरात गिरामी कदर, मुझे ये बात बतलाइए, क्या आप कामत दीन के लिए दस्तूरी जदोजहद करने के लिए तैयार हैं इंशाअल्लाह? हजरात गिरामी कदर, मैं साथ ये भी कह देना चाहता हूँ, पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरी रियासत है जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला की जात हो या रब्बे करीम के कुरान की बात हो या काली कमली वाले के फरमान की बात हो या उनकी नामूस की बात हो या उनकी खत्म नबूवत की बात हो या सहाबाए किराम की नामूस तकरीम की बात हो, उसके ऊपर समझौता किया जा सकता? हजरात गिरामी कदर, लेकिन दुख और तासुब का मुकाम है, एक साजिश के तहत पाकिस्तान के किबले को तब्दील करने की कोशिश की जा रही है। मिर्जा मोहम्मद अली जेलवी जैसे यावागो और हरजा सराई करने वाले लोग आजादाना तौर पर हजरत अम्मी आयशा के ऊपर हमला कर रहे हैं और हजरत तलहा बिन अबैदुल्ला, हजरत जुबैर इब्ने अवाम, हजरत उस्मान और हजरत अमीर माविया की करेक्टर असासिनेशन की जा रही है। ईद आजाद खान का ये असीम शान इज्तिमा जो वकील साहबा और मुजाहिद हक़ नबूवत हजरत अल्लामा शहीद के दौर की यादगार है, उस इज्तिमा से मुहातिब होकर मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ, क्या इस हरजा सराई करने वाले और असाबे रसूल के दुश्मन को पटा डालना चाहिए कि नहीं डालना चाहिए? हजरात ग्रामी कदर, क्या उस शख्स को पटा डालना चाहिए कि नहीं डालना चाहिए जो लोग चाहते हैं गुस्ताए साहबा को बिहाइंड द बार भेजा जाए, जेल की सुराहों के पीछे भेजा जाए, हाथ के हाथों में उसके हथकड़ी को डाला जाए, पैरों में बेड़ियों को डाला जाए और उसकी जुबान बंदी के ऑर्डर जारी किए जाएं, वो मुझे ये बात बतलाए, क्या वो ये काम करने के लिए तैयार है इंशाल्लाह? क्या आप हमारे हम कदम होने के लिए तैयार है इंशाल्लाह? और हजरात गिरामी कदर, मैं आपको ये बात भी बतला देना चाहता हूँ, अल्लाह के फज़्ल व करम से कि इस्लामी नदरियाती सियासत होने, रियासत होने के नाते दुनिया भर के मजलूम मकहूर मुसलमानों के साथ इजारे यकजहती करना ये भी हम सब लोगों की जिम्मेदारी है। अल्लाह के फज़्ल व करम से हम इस इज्तिमा के तवस्सुत से अहले कश्मीर को, अहले बर्मा को और अहले फलस्तीन को ये पैगाम देना चाहते हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़्ल व करम से हर मुकाम पर तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हैं। और हजरात गिरामी कदर, मैं ये पैगाम भी देना चाहता हूँ,
आज के दिन नवादशात का दिन है, आज के दिन इनामात का दिन है। अल्लाह तबारक व ताला के हवाले से हदीस कुदसी को हजरत रसूलुल्लाह ने बयान फरमा दिया कि अल्लाह तबारक व ताला रोजेदारों के बारे में फरमाते हैं, असौमुली वाना उजदा भी, असौमुली वाना अजली भी, के रोजा मेरे लिए और इसकी जदा मेरे पास है। और दूसरे मुकाम पे दूसरे आराब के लिहाज से तर्जुमा ये बना, रोजा मेरे लिए है और उसकी जदा मेरी अपनी जात है। और मैं ये बात बतला देना चाहता हूँ, जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, हूरों की रिफाकत मिल जाएगी, गिलमान की हिदमत मिल जाएगी, हरीर और दीपा के लिबास मिल जाएंगे, ऐसे आलम में अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों से पूछेंगे किसी और चीज की जरूरत नहीं। जन्नती कहेंगे अल्लाह अब कोई चीज नहीं चाहिए, अल्लाह अपने चेहरे से हिजाबों को हटा देंगे। वुजूहुन यौमइज़िन नादिरा इला रब्बिहा नादिरा, और जन्नती अपनी आंखों से अल्लाह के दीदार को करेंगे और कहेंगे अल्लाह तेरे दीदार की नेमत ने हर चीज को हेज करके रख दिया है। अल्लाह के फजल करम से हमने खुशी के इस मौके पर अल्लाह की नाफरमानी करके अल्लाह को नाराज नहीं करना, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला को राजी रखना है। आज का दिन इनकलाब का दिन है, आज का दिन तब्दीली का दिन है, और आज का दिन अल्लाह तबारक व ताला से तजदीद तल्लुकात का दिन है। क्या आप अल्लाह के साथ अपने ताल्लुकात को असरनो जो है जोड़ने के लिए मादा तैयार है? इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम।